आज भी गर्मी कम नहीं है और उसके साथ ही अगर मोटरसाइकिल के इंजन में कोई छोटी सी फॉल्ट आ जाए और उस फॉल्ट को ढूंढने में काफ़ी समय लग जाए तो और भी ज़्यादा गर्मी पड़ने लगता है ना, दिमाग ख़राब हो जाता है। ये देखो मेरे हाथ में ये 3 चीज़ें हैं। ये गियर का एक स्पॉकेट है 3rd नंबर, इन 3रे नंबर का ये गियर स्पॉकेट है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, इसमें छोटी सी समस्या है जो कि 2-3 बार खोला है इंजन, और इस चीज़ पे हमने गौर नहीं किया, ध्यान नहीं दिया इस चीज़ को लेकर, और बीमारी पकड़ में नहीं आ रहा था। दोस्तों मैं आपको एक बार इंजन की आवाज़ सुनाता हूँ, इस बाइक की इंजन की आवाज़ कैसा था, जो कि वो आवाज़ दूर नहीं हो रहा था। वो आप सुन लीजिए, उसके बाद फिर देखिएगा मैं इसके बारे में बताता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं कि ये जो आउटपुट शाफ्ट है वो कितना झटके मार रहा है, इस तरीके से झटका मार रहा है और आवाज़ करता है अंदर से। तो दोस्तों इंजन खोलने के बाद मैंने सारा कुछ बना दिया, इसमें पार्ट्स भी लगा दिया है, ये दोनों पार्ट्स लगा दिया, साथ में ये गरारी भी लगा दिया है। और इंजन अभी मैं स्टार्ट करके भी सुनाऊंगा इंजन की आवाज़ कैसी है, पहले से आवाज़ कैसी आ रही है। ठीक है, तो देखिए बीमारी क्या था आपको पहले वही बता देते हैं। इसमें तो आपने देखा कि जब स्टार्ट करते हैं तो इंजन से गड़गड़ाहट जैसे आवाज़ आती है, खड़र मड़र जैसे आवाज़ आता रहता है। आप गियर में लगाएं चलाएं तो भी, और ना लगाएं ना चलाएं तो भी, स्टार्ट करके अगर खड़ी करते न्यूट्रल में है तो भी ये आवाज़ करता रहता है इंजन में। ठीक है, तो इससे इस आवाज़ को ख़त्म करने के लिए करीब 3 बार इंजन खोला गया, और इसको देखते हैं, चेक करते हैं इस तरीके से, फिर मतलब लगा देते हैं। तो समझ में नहीं आता कि ये दिक्कत कहाँ पर है। लास्ट मरतबा यार पता नहीं कैसे नज़र पड़ गया इस चीज़ के ऊपर, जो कि आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल ही जाएगा यहाँ पर कि इसमें क्या बीमारी है। इस तरीके से मैं घुमा रहा हूँ इस बकेट को, देख लेना ज़रा कि यहाँ पे क्या बीमारी है। देखिए बीमारी पार हो चुका है, शायद आपने नहीं ध्यान दिया। फिर से मैं आपको दिखाता हूँ, छोटी सी बीमारी, छोटी सी फॉल्ट है इस पॉकेट में। ये देखिए भाई, यहाँ पे ये फॉल्ट है, ये देखो। मैं आपको पीछे कैमरा से दिखाना चाहता हूँ। तो भाई लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या दिक्कत आ रहा है कि इसका जो टीथ होता है, दांत होता है, ये दांत टेढ़ा हो गया है। और टेढ़ा होने के कारण भी मैं आपको बताऊँगा टेढ़ा क्यों हुआ है। ये जो आप देख रहे हैं 3 दांत देख रहे हैं, 1 2 3, ये तीनों दांत जो है एक साइड से यहाँ से कट के टेढ़ा हो गया, और साथ में ये क्रैक भी हो गया है। इस जगह से देखिए ये क्रैक भी हो गया है। तो बहुत ही ख़तरनाक इस पर झटका पड़ा, इस वजह से ये टेढ़ा हो गया, जबकि ये टेढ़ा नहीं होना चाहिए था। ये 3rd नंबर गियर है। तो दोस्तों यहाँ पे होता क्या है कि ये जो गियर लगता है ये था क्लच वाले शाफ्ट में, इनपुट वाले शाफ्ट में, और आउटपुट वाला शाफ्ट जो है इस तरीके से आपने देखा कि इस पॉकेट इस तरीके से लहक मारता है और आवाज़ करता है। तो जाहिर सी बात है कि जब इनमें से 3 दांत अगर ख़राब हो जाए, टेढ़ा हो जाए, और इसके ऊपर से जो दूसरा पेनियन गुजरता है, दूसरा जो गरारी गुजर रहा है, तो यहाँ पे जब जाएगा तो वो जो है क्या होगा कि अच्छे से बैठ नहीं पाएगा इस जगह पर। तो इसी वजह से सही से नहीं बैठने के कारण से दूसरे शाफ्ट को वो ये गरारी टेंशन दे रहा है। इसी वजह से दोस्तों ये आवाज़ कर रहा था। तो ये मैंने बारीकी से ध्यान दिया तो पता चला कि यहाँ पे ये फॉल्ट है। तो आखिरकार ये बाइक सही हो चुकी है, आवाज़ बहुत ही फ्रेश आ गया, आवाज़ में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो दोस्तों आप लोगों को ध्यान देना है कि कौन सी गरारी का जो दांत है वो टूट गया है या टेढ़ा हो गया, वो आपको ध्यान देना है। तो आपको बहुत ही बारीकी से देखना होगा। और साथ में ये देखिए ये भी कट गया है, तो इससे कोई दिक्कत नहीं, गियर छोड़ने की कोई समस्या नहीं था इसमें, सिर्फ आवाज़ करने की समस्या था। और ये सब क्यों हुआ वो आपको बता दे रहे हैं। दरअसल उस साइड में जो एक रबड़ होता है, इतना सा रबड़ के उस साइड में एक अंदर में 10 नंबर का बोल्ट होता है वाशर के साथ, जो कि सिलेक्टर का जो कैम देखते हैं उसमें लगा हुआ होता है, उसको हम टाइट करते हैं। तो किसी मिस्त्री ने इंजन जब बनाया तो उसको लूज ही छोड़ दिया, और चलते चलते वो ज़्यादा लूज हो गया, और वो लूज होने की वजह से गियर का जो गुल्ला होता है वो आगे पीछे होने लगा, टेंशन देने लगा एक गरारी को। और गरारी को जब ये टेंशन देने लगा तो गरारी आपस में जाके टकरा गया और ये
टेढ़ा हो गया और तब से ही वो आवाज़ करना शुरू हो गया। और यही आवाज़ को ख़त्म करने के लिए मैकेनिक ने 2-3 बार इंजन खोला और ये ठीक नहीं हुआ। आखिरकार मेरे पास आए। ये देखिए भाई, कितना ज़बरदस्त साउंड आ गया, मस्त साउंड आ गया भाई। देख रहे थे कि पीछे का जो छोटा स्पॉकेट होता है वो लहक मारता था, अब कोई भी लहक नहीं मार रहा। देखिए चेयर हिलता भी नहीं है, पहले चेयर हिलता था। तो भाई मेरे हार कभी नहीं मानना चाहिए हमें। जब भी गाड़ी मेरे पास आती है, बाइक मेरे पास आती है किसी भी फॉल्ट को लेकर, तो उसको हमें अच्छे से चेक करना चाहिए, समझना चाहिए। हार नहीं मानना है भाई, उसको सही करना है चाहे जैसे भी हो। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए।